तो स्वागत है आप लोगों को मेरा इस नया वीडियो में। दोस्तों, इस गांव के कुछ लोगों को कहना है कि ये जो पेड़ है इसमें से कुछ आवाज़ निकलता है और वो भी भूतिया टाइप का आवाज़ निकलता है। दोस्तों, तो क्या सच में ये पेड़ जादुई पेड़ है? इसमें से कोई भूतिया आवाज़ निकलता है दोस्तों। तो इसी को मैं जानूंगा दोस्तों, मैं अपना कान से सुनूंगा दोस्तों। तो आप लोग भी ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो चलिए मेरे साथ चलिए देखते हैं क्या होता है। तो चलिए दोस्तों ये बहुत खतरनाक पेड़ है दोस्तों। इसके पास जो भी सुनने जाता है उसका मौत निश्चित रहता है एकदम दोस्तों। तो दोस्तों, मैं अपने जान दांव पर लगा दिया हूँ दोस्तों, आप लोगों को समझाने के लिए दोस्तों, आप लोगों को सत्य दिखाने के लिए। तो आप लोग ध्यान से वीडियो देखिएगा दोस्तों। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? दोस्तों, मुझे बहुत डर लग रहा है दोस्तों, क्योंकि मेरा जान का दांव पर लगा दिए हैं दोस्तों। इस पेड़ के पास जाने के बाद पता ना क्या होता है दोस्तों। तो चलिए आप लोग ध्यान से देखिएगा दोस्तों। दोस्तों, इस पेड़ के पास पहुंच गए हैं दोस्तों, बस थोड़ा सा और सब्र रखिए। देखिए दोस्तों